मैं कह रहा हूँ देखो मौसम मौसम एकदम बढ़िया हो रहा है, चाय पकौड़े बना लो, तुम्हारी तो चलती गई है बहुत घर में। वो चलती ना है, हम खानदानी है, मैच थोड़ी है, खूब चला घर में हमारी। तो चाय पकौड़े बनवाओ जाओ। पकौड़े खाएगा तू? और क्या। चलता है, ज्यादा बड़ी बात है, जो कह दूंगा वो होगा घर में। बनवाओ फिर, मैं यहीं खड़ा हूँ, मैं हाँ तो चलो ठीक तुम। है। अरे काम करिए जरा, चाय पकौड़े बना दे जरा, मौसम बढ़िया हो रहा है बहुत। तो दिख रहा है फोन चला जाते ही ऑर्डर दे दिए। 4 बजे होटल में बैठे बैठे ऑर्डर दे देते कि ये बना दे वो बना दे।